फ्रेंड, अक्सर गाड़ियों पर आप लोग नोटिस किए होंगे जो ब्रेक का कंटेनर है ऑयल ब्लैक क्यों हो जाता है और इसे क्या करें। तो छोटा सा टिप्स बताता हूँ। वो ब्रेक ऑयल अगर ख़राब हो गया तो उसे रिप्लेस करें। एक पाइप से कंटेनर से बाहर निकालें। थोड़ा आने के बाद उसके बाद क्या करना है ना, बीडिंग करके निकाल दें। जो ब्रेक का पाइप होता है ब्रेक पैड कैलिपर में लगा हुआ रहता है, ज़रूर ये करें। 40,000 किलोमीटर में आफ्टर सर्विस में करें। करने से आपका ब्रेक ऑयल अच्छा रहेगा। लाइक शेयर करें। अंत तक